जय गौ माता दोस्तों। क्या गायें बच्चे को जन्म देते समय लेटती हैं या फिर खड़ा होकर बच्चे को जन्म देती हैं? गायें खड़े होकर या लेटकर बच्चे को जन्म दे सकती हैं। एक बार जब बछड़ा पैदा हो जाता है तो माँ रक्त परिसंचरण बढ़ाने के लिए इसे चाटती हैं और बछड़े को खड़ा होने और दूध पिलाने के लिए ट्रिगर करती हैं। बछड़ा कुछ मिनटों के लिए ज़मीन पर लेट सकता है, जो कि बिल्कुल सामान्य है, और थोड़े टाइम के बाद बछड़ा अपने आप खड़ा हो जाएगा और अपनी माँ का दूध पीने लगेगा।